देखो मुझे आराम से उठा रही है। वो कोई भी उठा सकता है, उसका पैर नीचे गिरे उठ ही जाता क्या। ओके खींचो मेरे को। वो वाला करेगी, यही करना है। थोड़ी देर रुको पहले। नहीं लगाना होगा। ये डालो ना, ये तो हाँ मैं डाल रहा रुको ना, वीडियो कर रहा हूँ। हम लोगों को ये करेंगे दीदी को। मेरे सामने रहो तुम। अरे अभी से डर रहे हो। वो विजय वैसे भी वो बंधा हुआ है, नहीं गिरोगे। हाँ सब लोग तो उधर से झूला जैसा है ना, उधर वो वाला और हमको देखो ओके वाला वो ट्राई करो ना। वो वाला अभी तुम्हें दिखा रही थी ना अर्चना, ट्राई करो। मैं ट्राई मुझे हो जाएगा ना। ये विजय से ज्यादा तो अच्छा तो प्रियंका कर रही है। मम्मी गीला हो जाएंगे। आराधे वो दिखता है आराम से। डरना नहीं आ रहा थे। ओके डोंट गेट स्कैर्ड। हाँ हाँ बंधा हुआ है तो डोंट गेट स्कैर्ड। ओके हाँ इट्स ओके। वो बंधा हुआ है। वेरी गुड आराध्या, वेरी गुड, वेरी नाइस। आओगी ना? आराम से जाओ। ओके तुझे पिंक आराम से अरे आराम से। आराम से प्रियंका। स्टार्ट कीजिए। अर्चना फिर बीच में रखना मना। एक में एक नदी इसको फिक्स कर ला पापा। ओके साथ में स्टार्ट कीजिए। ये ऑरेंज रोप पकड़ना, ऑरेंज रोप। ऑरेंज रोड इसको पकड़ना है क्या? अच्छा स्टार्ट। ओके करूँ मैं? हाँ ओके स्टार्ट स्लोली। ओके डोंट गेट स्कैर्ड। इधर आते आते थोड़ा लगी। आराम से जाओ, कुछ नहीं होता है। वेरी गुड। जाओ स्लोली जाओ। ओके वेरी गुड। वो शायद आगे नहीं जा पाएगी यार। जा पाएगी क्या छोटी? वो होली आ गया लिंदा। ओके गो आराध्या।
यार रस्सी दोनों ने सही बांधी हुई है क्यों? फाइनली अब पैरलॉक ट्राई करेंगे ना सर, नहीं तो डायरेक्ट जिप्सन। पैरलॉक क्या? सिंगल रोप। इन लोगों को उल्टा होकर चलना हाँ है? साइड वेज इससे। नहीं इसे रहने दो, पैर बचा के बस। ज़्यादा हो गया। हैं डिस्टेंस ज़्यादा नहीं होगा, पीछे भी चला गया ना, ये खुलेगा नहीं। दो लोग कितने लोग एक साथ आ सकते हैं? 4 लोग। चलो ज़रा ओ मैन, जिप लाइन अब सबसे लास्ट में करेंगे। साला हर जगह हम पहले ही भाग रहे हैं। ध्यान से अब पैरलॉक ट्राई करेंगे ना मैडम? नहीं नहीं वो नहीं करना। उसको रहने दे, ऊपर जाने को मैडम, उसको रहने दे, ऊपर जाने। आराधे मत करो। इधर नहीं करना क्या खुद? अभी करते हैं ना, जब वीडियो बना ले तो ऊपर जाओ, तो पहले कर लो। इसमें लग रहा है डर। क्या है पता नहीं। पकड़ने का भैया। हाँ ब्लैक केबल पकड़ना। ऊपर से बंदर आएगा। चुप करो। मैं पहले बोला था ये वाला थोड़ा टफ है। इससे ज़्यादा वो लगाओ क्योंकि मेरा डिस्टेंस पैर में ज़्यादा है। ये जब उधर आगे में आई ना तो ज़्यादा डर लग रहा है। वो कहाँ आ रहा है? वो वापस लेके जा रहा है। मैंने नीचे देखेगी तो और डरेगी ना। ये नहीं होगा। हाँ। वो दिखने में दिखता है इजी, पर ऐसा नहीं है। नहीं, रस्सी के ऊपर चलना है, इट इज़ नॉट इजी। हाँ सही में। अभी किया भी नहीं ना जिंदगी में, पहले हमने भी कभी नहीं किया ये सब, पहले बार कर रहे हैं। आ गए मिशन अकम्प्लिश्ड। सही में। सागर रस्सी के ऊपर चलते हुए। अभी विजय ब्लॉग कर रहा है। भाग के आ जाओ क्या? है? हाँ भाग के आ जा, कोई दिक्कत नहीं है। मिशन सबका अकम्प्लिश होते हुए, सबकी जान जो हलक में अटकी हुई थी बाहर निकली है। चलो रिकॉर्डिंग कर देंगे। आराध्या आराम से, ओके, डोंट गेट स्केर्ड, ओके। वेरी गुड वेरी गुड। हाथ छोड़ो, वेरी गुड।
शॉर्टकट वेरी गुड. अंकल के पास तो गिरा दोगे पानी में. इसको पकड़ना है ना इसको. हाँ ग्रीन ड्रॉप पकड़ना. ग्रीन वाला ब्लू ड्रॉप बनी है. ऐसे करेक्ट. हाँ करेक्ट. जा लग रहा है. जाओ जैसे कर रहे इजी लग रहा है. वो लगता है इजी है. बस जाने के बाद ऐसे से होता है. पप्पा का हाथ मिल रहा है. ये मत करो आप लोग, ये मत करो, ये बहुत डेंजर है क्योंकि ये ऐसे हो जाता है ना पीछे. वो धक्का अभी हम आ रहे थे इससे मैं भी वैसे कर उसमें एक धक्का लग गया तो वो हल्का हो गया. और यहाँ पे नीचे पानी भी नहीं है ना. हाँ नीचे पानी भी नहीं है. पानी भी इतना नहीं है. ऊपर सपोर्ट है ना. क्योंकि पापा इधर ही आई है. पेंट का डब्बा दे. पेंट का डब्बा लेके आना था पेड़ पे. मम्मी मैं ऊपर ही हूँ. भी हो मम्मा. रुको गाड़ी वाली से आना है. तुम दोनों किया. ये कहाँ तक ये जिप लाइन को वहाँ तक है क्या वो सामने. इसके ऊपर से स्पेस क्या बना हुआ है. भैया इसके बाद जिप लाइन के बाद 3 जिप लाइन के बाद लंच सर. लंच 3 जिप लाइन. हाँ वो पापा देखो भी ट्राई. मम्मा देखो नचता. ये क्या है. अच्छा ना. सर ये केबल मुटवार दिए जब तक ऊपर इधर ये दो का कल्चर. पैर ऊपर. आगे आएगी ना. आराम से. हाँ काट छोड़ने का मेरा. पैर ऊपर. हाँ राजा इसका में. अरे पाय वरती कर. वेरी गुड. डर गया. एक हाथ छोड़ो. शाहरुख खान. पैर ऊपर. अर्चना डर लग रहा है. जाओ मम्मी. सूश. मम्मी पैर ऊपर. और ऊपर तीन ऊपर जाएगा ना. ले जाए. मम्मी जाएगी. इसका वेट ही नहीं है. ऐसा लग रहा है. पूरे इसके ऊपर से जाना है. वो दिखा तक पहुंच गया ना वैसे. अब आंटी हाँ एक रहेगा बाकी पूरा वो सेफ्टी रहता है.
आराध्या डर लग रहा है? नहीं रुक गया अभी वापस आ जाएगी। खींच लिया जाएगा ना। अब बोलो विजय। हाँ भाई क्या चल रहा है? डर लग रहा है? डर लग रहा है? माउंटेन ड्यू पीना है? डर के आगे जीत है। चलो ऑल द बेस्ट। शाहरुख खान वाला पोज मारना। चला वेट मोबाइल निकाल लीड टेबल पैर ऊपर करना, पैर ऊपर करना। गर्मी लग रही है मुझे तो और बढ़ा लिया, परेशान हो गए। मम्मी आ रहा पीछे रख दो ना। आ रहा ये सारे सामान को नीचे डाल दो, ये इसके अंदर डालो। ये हमें बैठने के लिए कुछ नहीं मिल रहा है, इतना सामान क्यों चाहिए फिर? यहाँ लोग पास ये आरो बैठो, आरो बैठो, नहीं है। आरो बैठो। क्या कर रहे हो? अरे नहीं ठीक है, गंदा हो गया ना, फिर घर में जाके वॉश करेंगे। तो क्यों डर रहे हो, टेंशन लेते हो? तो चल रहा है, वीडियो आएगा, फोटो निकालना है ना। थोड़ा एडजस्ट नहीं कर पाते हो? क्या करते हो, हर चीज में रोते बंद हो? करो फिर। हवा तक नहीं आ रही दीदी। बहुत अच्छा। बोला है इधर देखो, इधर बैठो। मम्मा बैठे ऐसे बैठो, मम्मा बैठे ना ऐसे बैठो, मम्मा बैठे ऐसे बैठो, भाई गोदी बैठो इधर यार हमारे सोने का वाला इधर मम्मी के पैर में आ रहा। देखो इधर, अभी तुम आराम से देखो, पानी आप सामने देखो, तुरंत में देखो। बैलेंस मेंटेन करना, बस इधर उधर घूमना नहीं। हाँ नाटक नहीं करना है तुम लोग, अच्छे से बैलेंस मेंटेन करो। मैं तो तैर के जाऊंगा यहाँ से, मैं तो तैर के जा सकता हूँ। चांगलं आहे, चांगलं आहे।
नहीं वही बोल रहा हूँ मैं। क्या नेचर वॉक सबका वो गोप्रो लगा के यही डायलॉग बोलो। वो ब्रिक्स है ना वो। मुझे आगे दिखा। कोई गाना नहीं आ रहा। ये हंसी वाली है बोलो। मुझे अच्छा भी नहीं लगा। कोई ये आगे गाना पानी नहीं आ रहा। देखो। कोई गाना नहीं आ रहा। हाँ कहाँ के पानी। हंसी वाली है ये गाने में। क्या? वो देखो बंजी ब्रिक। पूरा आसमा ऐसा कुछ है ना। क्रोकोडाइल दिख रहा है। हम लोग वहीं जा रहे हैं। वो देखो पानी कैसे चल है। मेरी राम तिहारी। वही मत करना। क्या है बता। और मजा आ रहा है। हाँ। देखो कितना फ्लॉप है। देखो तो क्लाउड आ रहा है पीछे से क्लाउड आता हुआ। उसको लेके आते ना वो जो ड्राइवर लेके गए थे ना। मैं यहाँ पे देखता हूँ ठीक है। अब छोड़ तुम छोड़ो। हाँ, मेरा वाला मेरा रिकॉर्डिंग में जाओ मैं दिख रहा हूँ। तेरा पकड़ो ना ऐसे। तो हलोक धरुक मिला नहीं। बाबू हिलना नहीं। वो देखो अंकल देख रहे हैं। ये हम काट के फिर डाल सकते हैं ना। इसके नीचे वो हाफ रही है। इतना पानी है। वो देखो उधर से तो बुड़ गया है। वो देखो उधर दिख नहीं रहा है। ये हाफ रही है। इसके नीचे हाफ और नीचे गिर गया है ना। पानी ज़्यादा है ना बारिश हो रही है। पहले रखे गंगा हुए रिवर है। रिवर। ट्रेनिंग गंगा कावेरी बहुत रिवर है। करना है अंकल। बोलो आगे आगे क्रॉस नहीं करना है। सीधा ऐसे सीधा ऊपर बोलो। क्या मैं बोलूं? हैं? क्या मैं बोलूं? कुछ भी बोलो। ऐसे घुमाओ ऐसे। पेड़ की तारीफ वाली घुमा। पूरा पास से चुपचाप। पेड़ के बारे में ऐसे एकदम ऐसे पास नहीं। काऊ काऊ कैसे बोलो। सबके फैन। बस दो जैसे हम लोग को वहाँ छोड़ देगा ना वो उस साइड में। वाओ वाओ वाओ। ये इसको देखो इसको देखो। डूबते नहीं है। वो ट्री देखो वंशु साइड में देखो सब मतलब fog है। गिरने सेंटर में वाले नहीं हैं। जाते। सेंटर में क्या होता है कुछ भी नहीं पर नहीं ತುಂಬಾ ಇದು ಜಾಸ್ತಿ ಇರಲ್ಲ वो आ गई देखो वो कौन सा वो तो मतलब ना ऐसा जीप है ना वो जीप चला रहा है। वीकेंड वाले जाते ಬರ್ತಾರೆ ನಿದ್ದೆ ಸಲ್ಲಿ वहाँ जाना है। अभी सब कुछ ठीक है। वहाँ पे वहाँ वीकेंड में ज्यादा लोग आते हैं कि स्पीड वहाँ मोड तक जाती है। ऐसे देखो स्पीड मोड जाना है। स्पीड मोड में बहुत मजा आता है। कुछ झिक झक नहीं लगता। हां ये इसमें यही सोचा नहीं ये तो यही बोल रहा था स्पीड बोर्ड में बैठेंगे हाँ वो उसमें बैठा था वो। इन लोगों को स्पीड बोर्ड की आदत है ना। है ना वेव है ना यहाँ पे खींचने में लग गया। जीप पता है पुलिस का कार रहता है। अभी आज यहीं पे बैठे वो जीप में बैठ के वहाँ पे जाएंगे। कार में वहाँ जाके बैठेंगे। मम्मा वो मुझे क्लाइंबिंग वाला आराम करने वाला था वो मुझे करना है। मुझे वो क्लाइंबिंग वाला लटकने पार्ट वाला नहीं देते आ रहा है करने वाला लटकने वाले मुझे तो आ रहा है जितना ज्यादा हो गया यार चुप रहो। हाँ प्लेट बेल्ट ऐसे हाँ मतलब बीचे नहीं फिर लटको नहीं आप ऐसे बैंड मार देते ऊपर। हाँ बैंड हाँ पकड़ो
वाले वो देखो कुछ बोलो तो माइंड में कुछ वो देखो आगे हमारे पीछे एक बोट आ रही है क्या तुमने बाबू सामने देखो नहीं हमारे पीछे नहीं है। और पीछे वाली बोट रुकी देखो वेव चला के आगे आ रहा है इधर देखो आगे बहुत है और नीचे वाले तो दिख रहा है। कितना भीग करना है क्या उधर कहाँ जाता है? ना पानी के ये देखो तुम आराम से बैठो आंटी के ऊपर अभी कर लिया अभी कम हो गया। बहुत सच में रोने की लगती हूँ ठीक है डर लग रहा है कोई बात नहीं तो नहीं पर दिखाना नहीं चाहिए ना लग रहा है तो डरना नहीं चाहिए थोड़ा अभी डरना है। ये डरना डोंट वरी यारो डोंट वरी पापा है ना रोने लग रही है अरे भैया आप कहाँ ले आए इतना ज़्यादा जाना चाहिए लैंड हाँ उधर ही जाना है अभी लैंड में अभी देखो आरे का आगे क्या यार मैं पीछे कर दूँ। हाँ तो सच में मतलब क्या कही अच्छा सारे था। एडवेंचर करनी है हाँ सारे एडवेंचर और ओपन वाला जीप टेम्पल है इधर देखो राम मंदिर है शायद अपने को ओपन वाला जीप चाहिए था। इसको कहते हैं मौत का हाँ? बहुत कठिन ये है ये नहीं सारे मम्मी तो लाइफ में ये भी करना जरूरी है उसको देखो तब तो नहीं लगती नहीं चक्कर आ रही है वो लूजर नहीं है आ रहा हूँ मजा आया नहीं क्यों देखो आ गया हम दोनों तो मजा आया ना अभी तुमको आया ना मजा अभी मुझे आया। पीछे ही है पीछे नहीं करेंगे बच्चा ओ दादा बाय बाय हाँ वो देखो रिवर देखो रिवर देखो रिवर इसी रिवर से आएगा ना अभी हम देखते जाओगे साइड में ठीक है और नीचे कोई भी डंडी वगैरह है नीचे हो जाना ठीक है बचा अभी अभी लगती तुमको हैं ठीक है अभी बहुत डेंजर रोड है ठीक है गट पकड़ के पकड़ो बहुत उछलेगा एकदम ये देखो उछलेगा पकड़ पकड़ लो गट पकड़ो पकड़ो ये गए ऊपर ऊपर गए ऊपर गए आगे रो रहा सबके बाद
घुमा ले मोबाइल मोबाइल में बहुत हिल जाता है। बहुत ज़्यादा सीरियसली यार, बहुत दूर लाके छोड़ा इन लोगों ने। हाँ बहुत दूर लाके छोड़ा है ना। हाँ 3 किलोमीटर बोल रहे हैं ना। आराम से मंकी ऊपर ना आ जाए। मंकी बैठे हैं, वाह। हम यही रोड से आए क्या? हैं? यही रोड से आए थे क्या? हाँ शायद। हाँ शायद यही रूट है। यही रूट से आए थे। यही रोड से आए थे ना। हम लोग उस साइड से आए थे एक्चुअली। हाँ हाँ हम लोग उस साइड से आए थे, इस साइड से। ये मजा, ये राइड मजा है। सबसे ज़्यादा इंजॉय आरोह ने किया है। हाँ, ये राइड मजा आई ना। बहुत सारी राइड आज मजा आई है ना। बहुत ज़्यादा हवा खा लिया है। ओके हटो, तुम लोग हटो। ओके हाँ ओके चलो आ रहा था बस। हाँ हटो। नहीं बोलो। हाँ वेरी गुड। ओके 1 सेकेंड चलो। ओके पंचू डर लग रहा है? हाँ ओके आरो हटो वहाँ से, आरो हटो। देखो स्टार्ट रिकॉर्डिंग। GoPro stop recording. जल्दी आओ। GoPro stop recording. आराध्या रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गया है। GoPro turn off। आरो को इधर भी नहीं दिख रहा है, उधर भी नहीं दिख रहा है। आरो पूरा लाल हो गए। आ रहा हूँ। हम दोनों वीडियो बन रहा है, वीडियो लेते हुए। स्टार्ट। देखो मुझे आराम से उठा रही है। वो कोई भी उठा सकता है, उसको पैर नीचे करो, वो अच्छे जा सकता है। ओके खींचो मेरे। अब तुम दबाओ मुझे कितना पावर है। जैसे हाँ दबा वो तो होगा। दबा नहीं होता। अंकल इस तरफ। हम दोनों का वीडियो बन रहा है, वीडियो लेते हुए। एक दूसरे का क्या मजा तो आ रहा है ना। और हमको ये क्या क्या बोल रही है? कुछ बोलो। गांधी जी के 3 बंदर बनाओ। आइस क्लोज करो ऐसे। आइस क्लोज। ईयर बंद करो। मुंह बंद। गांधी जी के 3 बंदर। स्टार्ट आ रहा हूँ। उधर से जाना। ये कैसे करूं?
चलो चलो यहाँ से चलो चलो वेरी गुड गुड बॉय ऊपर हाथ पकड़ो को वहाँ से करना है मुझे तू वहाँ से स्टार्ट कर चलो वेरी गुड हाथ पकड़ो ऊपर हाथ पकड़ो हाँ वेरी गुड आ जाओ हाँ पकड़ लेता हूँ मैं वीडियो कैसे बनाऊंगा पकड़ूंगा तो अभी तुम स्ट्रांग बाय हो ना आ जाओगे आराम से वेरी गुड गुड पकड़ लेता हूँ वेरी गुड जोर से हिल रही है कुछ नहीं होता है आ जाओ वेरी गुड स्ट्रांग बॉय वेरी गुड